सो हेलो गाइज, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल में। तो गाइज आज की वीडियो में हम ये बताने वाले हैं कि आज किसी भी सीपीयू का एसएमपीएस कैसे चेंज करें, किसी भी सीपीयू का पावर सप्लाई कैसे चेंज करें। तो आज की वीडियो में हम यही बताने वाले हैं। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, आपको सीखने के लिए मिलेगा कौन सा वायर कहाँ पर डालना है। तो चलिए मिलते हैं वीडियो में। सो हेलो गाइज, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो गाइस आज का वीडियो ये होने वाला है कि अगर हम किसी भी सीपीयू का एसएमपीएस चेंज करना चाहते हैं, मतलब पावर सप्लाई चेंज करना चाहते हैं, तो उसे कैसे चेंज करें। तो गाइस वीडियो को देरी ना करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको पुराना वाला एसएमपीएस निकाल लेना है। कुछ इस तरीके का एसएमपीएस लगता है ये। तो इसको क्या करना है, आपको पुराना वाले को निकाल लेना जो खराब हुआ है। इसको हम नया वाला डालेंगे। नया वाला ये रहा हमारा नया वाला, कुछ इस तरीके का। तो इसको हम पहले अनबॉक्स करते हैं। तो ये रहा कुछ हमारा इस तरीके का एसएमपीएस। तो भाई सबसे पहले आपको इसको अनबॉक्स करना है। चलिए इसको फटाफट अनबॉक्स कर देते हैं। मैंने अनबॉक्स कर लिया। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको आपको इसमें डालना है। इसमें स्क्रू पे इसको टाइट करना है। पहले सबसे पहला काम आपको स्क्रू पे टाइट करना है। चलिए हम स्क्रू पे फटाफट टाइट कर लेते हैं। कुछ इस तरीके रखने के बाद हम लोग इसको यहाँ से स्क्रू लगा के टाइट करेंगे यहाँ से। चलिए हम फटाफट टाइट कर लेते हैं। तो गाइस हमारा एसएमपीएस कुछ इस तरह का फिटिंग हो चुका है। इसका देख सकते हैं आप लोग। मैंने चारों स्क्रू डाल दिए हैं, 1 2 3 4 चार स्क्रू मैंने डाल दिए हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको ये बड़ा वाला पैच दिख रहा है, बड़ा वाला पैच, ये वाला पैच सबसे आपको क्या करना है, इसकी मदरबोर्ड के जो सबसे बड़ा वाला पैच है इसमें आपको डाल देना है। इसमें आपको डाल देना। चलिए हम डाल देते हैं। तो मैंने इसको डाल दिया। और दूसरा वाला ये पैच, ये पावर का पैच है। ये पावर का पैच है। इसको हम यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे ये वाला पैच यहाँ पे डाल देंगे। इसका उल्टा सीधा देखेंगे। तो गाइस मैंने वो वाला पैच डाल दिया है। और फिलहाल आपको क्या करना है, उसके बाद इनमें से हार्ड डिस्क में आपको एक साटा केबल डालना है। साटा केबल इसमें से, चलिए हम ये वाला डाल देते हैं। इस वाले हार्ड डिस्क में आपको ये वाला केबल डाल देना है। देखिए हम कुछ इस तरह के ये वाला केबल, साटा केबल डाल चुके हैं। और एक फैन का वायर डालने का हमको, ये रहा। चलिए हम फटाफट फैन की वायर डाल देते हैं। मैंने फैन का वायर कुछ इस तरीके से लगा दिया है। देखिए दोस्तों, ये वाला केबल मैंने डाल दिया और ये साटा केबल मैंने इधर डाल दिया।
ये आपका कनेक्शन हो चुका है। सिंपल से आपको ये सब एकदम साइड में कर देना है, वरना ये फ़ैन में टच होगा तो फ़ैन में टच होकर शॉर्ट वाट हो जाएगा, तो इससे आपको नुकसान होगा। इसको सब साइड में करना है। साइड में करने के बाद आपको यहाँ से सब साइड में कर लेंगे। सब कुछ चेक कर लेंगे सब बराबर बैठा हुआ कि नहीं। तो सिंपल से आपको चेक करने के लिए आपको यहाँ पे पावर कोड का स्विच यहाँ पे डालना पड़ेगा। यहाँ पे चलिए हम पावर कोड डाल देते हैं। सो ये रहा हमारा पावर कोड। चलिए हम पावर कोड को डाल देते हैं। पावर कोड को डाल देते हैं। पावर कोड को डालने के बाद आपको एक कंप्यूटर का VGA केबल लेना है। VGA केबल डालने के बाद हम लोग यहाँ पे डाल देते हैं VGA केबल। चलिए हम लोगों ने VGA केबल डाल दिया। आगे का आपको माउस लगाना है। माउस भी मैंने डाल दिया। माउस मैंने तो गाइस आपको सिंपल से क्या करना है, इसको आपको ऑन करके चेक करना है। तो भाई जैसे ही हम ऑन करके चेक करते हैं तो SMPS हमारा चलने लगता है। चलिए हम चेक करते हैं। ऑन करके इसको ऑन वाला बटन प्रेस करते हैं। तो गाइस मैंने ऑन कर लिया है, तो अभी ये ऑन हो रहा है। तो देखिए गाइस मदरबोर्ड चलने लगा है। अभी ये ऑन हो चुका है और कंप्यूटर पे लाने के लिए हम इसको सिर्फ कोई स्विच भी पोर्ट करेंगे। तो ये देखिए गाइस हमारा आ चुका है। तो ऐसे गाइस ऐसी टेक्निकल वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल सिक्योरिटी ऑटोमेशन को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें वीडियो कैसा लगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।